إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما حضرات الكرامي اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد ہمارے اس خطاب کا عنوان ہے اعمال کی حفاظت. اعمال کی حفاظت کیسے کی جائے؟ حضرات گرامی ہم سب جانتے ہیں کہ اعمال صالحہ یعنی کہ نیک عمل یہ ایک مومن اور ایک مسلمان کے لیے سب سے قیمتی سرمایہ ہے. سب سے قیمتی سرمایہ ہے یہ, اس کی سب سے قیمتی ویلیوبل اس کی پونجی ہے. اس لیے کہ وہ دنیا میں آیا ہی اسی کے لیے ہے اور اگر اس کا دامن اس نعمت سے خالی ہے تو یہ سمجھ لیجئے کہ اس کی ساری زندگی بیکار ہو گئی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضے میں ساری سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا, موت اور زندگی کا کانسیپٹ رکھا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہترین عمل کر کے اس کے پاس لوٹتا ہے. تو یہ بہترین عمل یعنی کہ عمل صالح نیک عمل یہ ہماری پونجی ہے. اسی کو جمع کرنے کے لیے, اسی کو ساتھ لے جانے کے لیے ہم اس دنیا میں آئے. تو اگر ایک آدمی اس دنیا سے جب رخصت ہو رہا ہے, اگر اس کے ہاتھ ان اعمال صالحہ سے خالی ہو, اگر اس کی جھولی ان نیک اعمال سے خالی ہو تو کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی زندگی بیکار ہو گئی. آپ سوچیں کہ ایک آدمی جو ایک اسٹوڈنٹ ہے پڑھنے کے لیے کسی دوسرے شہر میں جاتا ہے, کسی دوسرے ملک میں جاتا ہے, وہاں چند سال گزارتا ہے, لیکن جب وہاں سے لوٹ کر کے آ رہا ہے تو اس کے پاس کچھ نہیں ہے. اس نے پڑھا لکھا, محنت کی, بہت کچھ کیا, لیکن کیا ہوا کہ جب وہ واپس لوٹ رہا ہے تو کوئی ایسی وجہ ہوئی کہ جس کی وجہ سے اسے اس کی ڈگری حاصل نہیں ہوئی ہے. اس کے پاس کچھ نہیں ہے کہ اس نے کیا کیا. تو آپ سوچئے کہ اس بندے کا وہ وقت وہاں پر گزارنا, اپنے اہل و عیال سے دور رہنا اور محنت کرنا اور ساری مشقتیں اٹھانا, اس کا کیا فائدہ حاصل ہوا؟ ایک آدمی کچھ نوکری کرنے کے لیے, کچھ پیسہ کمانے کے لیے اگر اپنا دیش چھوڑ کر کے کہیں فورن جائے, سعودی جائے اور کہیں یو ای جائے, قطر جائے, کوئی کہیں پر بھی جائے, لیکن وہاں ایک لمبا وقت گزارنے کے بعد جب وہ واپس آ رہا ہے تو پتہ یہ چلا کہ حضرت نے بہت کچھ کمایا لیکن کیا کیا, جو کچھ کمایا سب وہیں پہ عیش و عشرت میں اڑا دیا, کھانے پینے میں گنوا دیا, سب کچھ ختم. اب جب گھر واپس آ رہے ہیں تو گھر والوں کو ایئرپورٹ سے جا گئے ہیں لانے کے لیے, اپنے ہی خرچے سے لے کر کے آنا پڑ رہا ہے. اب سوچئے کہ اس بندے کا وہ وقت گزارنا, محنت کرنا, مشقت کرنا, اپنے گھر سے دور رہنا, کوئی فائدہ حاصل ہوا؟ کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا.
ایک بندہ جو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اسے جو عمر عطا کی 40, 50, 60, 100 سال, اگر وہ زندگی گزارنے کے بعد جب اس دنیا سے جا رہا ہے خالی ہاتھ, خالی ہاتھ, دو وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے. ایک تو یہ کہ اس نے کچھ کیا ہی نہیں, ایک تو یہ کہ اس نے کچھ کیا ہی نہیں تو بھی بری بات ہے کہ جس کام کے لیے بھیجا گیا تھا اس نے اس کی اہمیت نہیں سمجھی, وقت کو غنیمت نہیں جانا. دوسرا وہ آدمی ہے کہ جس نے بہت کچھ کیا, بہت کچھ کیا, محنت کی, مشقت کی, اعمال کیے, اپنے آپ کو تھکایا, لیکن جب اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہے یا جب اس کو اس کا نام اعمال مل رہا ہے تو اس کا نام اعمال کورا ہے, کوئی خیر اس میں موجود نہیں ہے, کوئی نیکی اس میں موجود نہیں ہے. تو میرے بھائیوں, یہ جو دوسرا آدمی ہے یہ پہلے آدمی سے بھی زیادہ نقصان اٹھانے والا ہے, یہ پہلے آدمی سے بھی زیادہ نقصان اٹھانے والا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ پہلے آدمی نے کم سے کم کچھ کیا نہیں تھا, جب کرے گا نہیں تو ملے گا بھی نہیں, تو افسوس تو اس پر ہے ہی. لیکن ایک آدمی جو محنت کرے, مشقت کرے, اس کے بعد اس کو کچھ نہ ملے, یہ تو زیادہ افسوس کی بات ہے نا, زیادہ افسوس کی بات ہے. ایک مزدور, اس کو آپ نے بلایا, اس نے کہا, آپ نے اس سے کہا کہ دیکھ تیرا کام یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے تو یہ 6 فٹ کا گڈھا ایسا ایسا کھودنا ہے, شام تک اس کو پورا کر لینا اور ہم اس کے 500 روپے تم کو دیں گے. شام کو جب آئے تو دیکھا گڈھا تو بالکل تیار ہے, برابر ہے, سب کچھ ہے, لیکن کھودنا یہاں تھا, کھودا وہاں پر ہے. کیا ملے گا اس کو؟ آپ بولیں گے اسی گڈھے میں تو بھی چلے گا, ہے نا, کچھ حاصل ہوگا اس کو. حالانکہ محنت کی اس نے, دن بھر اس نے بہت کچھ محنت کی, مشقت کی, لیکن اسے حاصل اس کا کچھ نہیں ہوگا. بلکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو سزا ملے, کیونکہ وہاں پر وہ کام نہیں کرنا تھا, اس لیے کہ اب اسے بھرنا, ایک نیا کام اس نے پیدا کر دیا ہے. میرے بھائی اور دوستو, لہذا یہ بات سمجھنے کی ہے اور بہت ضروری ہے کہ آدمی اس چیز کو سمجھے کہ جو اعمال کرنے کے لیے وہ اس دنیا میں آیا ہے اس کو کرے, اور ویسے ہی کرے جیسے کرنے کا اسے حکم دیا گیا ہے, اور کرنے کے بعد اسے بچا کر بھی رکھے, ایسا نہ ہو کہ وہ ساری چیزیں ضائع اور برباد ہو جائیں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشعه عامله ناصبه تصلى نارا حاميه. کیا تمہیں ڈھانپ لینے والی اس جہنم کی آگ اور اس کی سزاؤں کا کچھ پتا بھی ہے؟ تمہیں اس کی خبر پہنچی؟ جس دن بہت سارے چہرے تھکے, ماندے اور بالکل حیران و پریشان ہوں گے, ذلیل و خوار ہوں گے. عاملۃ الناصبہ, یہ کون ہوں گے؟ عاملۃ الناصبہ, بے عمل نہیں ہوں گے, بے عمل نہیں ہوں گے. یہ چور, اچکے, ڈاکو, گناہ کرنے والے بھی نہیں ہوں گے, عاملۃ الناصبہ, بلکہ وہ ہوں گے جنہوں نے بہت زیادہ عمل کیا ہوگا, یہاں تک کہ عمل کر کر کے اپنے آپ کو انہوں نے تھکا لیا, لیکن کیا ہوگا؟ تصلا نارا حامیہ, بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. میرے بھائیوں, اس سے زیادہ افسوس کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ ایک آدمی اتنا کام کرے, رات کو جاگ جاگ کر کے نماز پڑھے, تلاوت کرے, ذکر و اذکار کرے, اپنی رات کی نیندوں کو اعمال کے لیے وہ چھوڑ دے, دن کا سکون اپنا غارت کرے, نفل روزے پڑھتا رہا, عبادتیں کرتا رہا, بہت کچھ کیا اس نے, یہاں تک کہ اپنے آپ کو تھکا لیا. عاملۃ الناصبہ تصلا نارا حامیہ, لیکن نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ بجائے اس کے کہ اسے کچھ فائدہ حاصل ہوتا, کیا ہوا؟ ہوا یہ کہ وہ شخص جہنم میں بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہو رہا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. میرے بھائیوں, اسی لیے اعمال کی حفاظت یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے, اعمال کی حفاظت یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اگر ایسا نہیں ہوا تو یاد رکھیے,
कि इंसान बहुत ज्यादा घाटा उठाएगा और सिवाय हसरत और अफसोस के उसे कुछ नहीं मिलने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वला तकूनु कल्लती नक़दत ग़ज़लहा मिन बादि क़ुव्वतिन अनकाथा तत्तख़िदूना अयमानकुम दख़लन बैनकुम अन तकूना उम्मतुन हिया अरबा मिन उम्मा इन्नमा यब्लूकुम अल्लाहु बिह वलियुबय्यिनन लकुम यौमल क़ियामति मा कुंतुम फीहि तख़्तलिफून। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि देखो उस औरत की तरह ना हो जाना कि जो बड़ी मेहनत से सूत काटती है, यानी चरखे पर धागा बनाती है कपास से, और उसके बाद जब वो बन करके तैयार हो जाता है तो अपने ही हाथ से उसके टुकड़े टुकड़े कर देती है। अगर कोई ऐसा करे कि मेहनत से उसने उस चीज को बनाया, उसके बाद अपने हाथ से उसको टुकड़े टुकड़े कर दे, तो क्या हुआ? मतलब उसने अपने ही मेहनत पर अपने हाथों से मुकम्मल तौर से पानी फेंक दिया। इस तरह ना हो जाओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन दूसरी जगह इरशाद फरमाते हैं कि अपने आमाल के ताल्लुक से तुम्हें कितना ज्यादा संजीदा होना चाहिए, कितना ज्यादा फिक्रमंद होना चाहिए, बड़े प्यारे अंदाज में अल्लाह ने समझाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं सूरह बकरा में, अयबदु अहदुकुम अन तकून लहु जन्नतुम मिन नखीलिन व अनाबिन तजरी मिन तहतिहा अल अनहार लहु फीहा मिन कुल्लि तमरात واصابه الكبر وله ذريه ضعفاء فاصابه عصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الايات لعلكم تتفكرون। आपके आमाल आपके कितने जरूरत के हैं देखिए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जरा सोचो क्या तुम में से कोई शख्स ये पसंद करेगा? बड़ी प्यारी मिसाल है, अल्लाहू अकबर। क्या तुम में से कोई शख्स ये पसंद करेगा कि उसका एक बाग हो खजूरों का, अंगूरों का, और जिसमें नहरें भी हैं? अंगूर का बाग है, साइड में खजूरों के पेड़ हैं, यानी बहुत सारे फल एक ही बाग में है, बड़ा उमदा बाग है उसका, उसमें नहरें भी हैं और हर तरह के मेवे उसमें हैं। वो असा बहुल किबर, साथ साथ ये आदमी बूढ़ा भी हो गया है, उम्र इसकी ज्यादा हो चुकी है, फिर क्या हो? वलहु दुर्रियतुन दुआफा, उस पे मजीद ये कि बच्चे भी छोटे छोटे हैं। आदमी बड़ी उम्र का हो गया है और बच्चे भी छोटे हैं, उसके पास बड़ा प्यारा एक बाग है, बहुत सारे उसमें फल मौजूद हैं, नहरें उसमें जारी हैं, यानी क्या कुल मिलाकर बच्चे छोटे हैं तो उसको उसकी जरूरत बहुत ज्यादा है, बुढ़ापा आ चुका है, मतलब अगर कुछ खराबी वाकई हो गई तो दोबारा इतनी हिम्मत और ताकत नहीं है कि दोबारा उसको खड़ा किया जा सके, कमजोरी आ चुकी है, अब इतनी ना हिम्मत है ना ताकत है, फिर क्या है? अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अगर ऐसा हो कि अचानक उस बाग में एक हवा चले जिसमें आग हो, कहीं से हवा चले, आग वाली चिंगारियां उसमें हो, और सारा बाग देखते ही देखते जलकर भस्म हो जाए, सारा बाग देखते ही देखते खत्म हो जाए, तो सोचिए उस आदमी पे क्या गुजरेगी, क्या गुजरेगी उस आदमी पर? बच्चे नन्हे मुन्ने छोटे हैं, अभी उनको जरूरत है, ये खुद बूढ़ा है, दोबारा हिम्मत नहीं कर सकता, ताकत भी नहीं है, और जो कमाई थी जिंदगी भर की वो जाया और बर्बाद हो चुकी है। सोचिए एक आदमी ने जिंदगी भर मेहनत की, मशक्कत की, बहुत सारे आमाल उसने जमा किए, सोचता था कि ये आमाल मुझे मेरे रब की रहमत दिला देंगे, मेरे रब की रहमत पाकर मैं इस आमाल की बदौलत जन्नत में इंशाल्लाह चला जाऊंगा, लेकिन नाम आमाल खुला तो हाय अफसोस, इसमें तो कुछ भी नहीं है, सब कुछ जाया और बर्बाद हो गया। इसलिए मेरे भाइयों आमाल की हिफाजत बहुत ज्यादा जरूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं, कذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون, इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला अपनी आयतें अपनी निशानियां तुम्हारे सामने बयान करता है ताकि तुम गौर व फिक्र करो, ताकि तुम सोचो समझो। मेरे भाइयों और दोस्तों, इसीलिए जो भी आमाल आदमी करता है, अगर वो उसको महफूज रखना चाहता है और ये चाहता है कि कल क़यामत के दिन वो आमाल उसके काम आ सकें, तो सबसे पहले उसे चाहिए कि वो अपनी नियतों को बहुत खालिस रखे, अपने नियतों को खराब ना होने दे, अपने नियत को बिगड़ने ना दे, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला
के लिए उसके ये सारे आमाल होने चाहिए। अगर उसके ये आमाल अल्लाह तबारक व तआला के लिए नहीं है और दुनियावी कोई मामला उसके साथ लगा हुआ है तो याद रखिए कि फिर उसके ये आमाल उसके काम आने वाले नहीं हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्नमल आमालु बिन्नियात, सुनो सारे के सारे आमाल उनकी डिपेंडेंसी नियतों पर है। जैसे आपकी नियत होगी, जैसा आपका इरादा होगा वैसे ही फल आपको मिलने वाला है, वैसे ही वो कबूल होंगे या कबूल नहीं होंगे। इसलिए अपनी नियत को बिल्कुल खालिस रखिए। वो बड़ी मशहूर हदीस है, आपने जरूर सुनी होगी कि सबसे पहले जो लोग जहन्नम में जाने वाले हैं और जिनसे जहन्नम को भड़काया जाएगा वो कौन लोग होंगे मेरे भाई? वो चोर नहीं होगा, वो जानी नहीं होगा, वो डाकू नहीं होगा, वो इसी तरीके से बड़े बड़े बुरे अमल करने वाले नहीं होंगे, बल्कि वो लोग होंगे कि जो बज़ाहिर दुनिया वालों के सामने बहुत कुछ खैर किया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं एक उस शख्स को लाया जाएगा जो दुनिया में बहुत अच्छा कारी कुरान था, कुरान को पढ़ने वाला था, यानी आलिम दीन था, कुरान का हदीसों का इल्म रखता था, जानता था, तकरीर करता था, पढ़ता था, पढ़ाता था, सुनाता था। अल्लाह हम सब पर रहम करे। मेरे भाई उसको लाया जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे अपनी नेमतें याद दिलाएगा, गिनवाएगा, हमने तुझे इल्म दिया था, हमने तुझे सलाहियत दी थी, तूने क्या किया, तूने क्या किया। अल्लाह ताला मैंने कुरान को सीखा, अपने जिंदगी के इतने साल लगाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन मैंने इतने लोगों को कुरान सिखाया, ये कौन शख्स है, ये क्या इल्म है जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी इरशाद फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान को सीखता है और सिखाता है। ये आदमी जो कुरान सीखता रहा सिखाता रहा, जब उससे बातपुरस हो रही है अल्लाह ताला कहेगा कि जो तू कहता है ये झूठ है, तूने जो कुछ किया इसलिए किया कि तुझे कारी कुरान कहा जाए, तुझे लोग कहे कारी साहब क्या पढ़ते हैं, मौलाना क्या तकरीर करते हैं, तू ये चाहता था, लिहाजा जो तू चाहता था वो तुझे मिल गया, आज तेरे लिए हमारे पास कोई चीज नहीं है, उल्टे मुंह घसीट कर उसे जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा। दूसरे शख्स को लाया जाएगा जो बहुत ज्यादा माल अपना अल्लाह के रास्ते में खर्च करता था, बड़ा सेठ था और खूब माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करता था, उसे लाया जाएगा, अल्लाह ताला उसे भी अपनी नेमतें गिनवाएगा, हमने तुझे माल दिया था, हमने तुझे जमीन दी थी, कारखाना फलां फलां सब दिया था, तूने क्या किया। वो कहेगा अल्लाह ताला मस्जिदें बनवाई, मदरसे बनवाए, उलमा पे तलबा पे खर्च किया, गरीबों मिस्किनों पे, कौन सी जगह है जहां मैंने खर्च नहीं किया। अल्लाह ताला कहेगा तूने ये सब इसलिए किया ताकि तुझे सखी कहा जाए, ताकि तुझे सखी कहा जाए कि सेठ कितना देते हैं, लंबी लाइन रहती है सेठ साहब के घर के सामने, आप देखते हैं ना रमजान मुबारक में थोड़ी थोड़ी चीज लोग देते हैं लेकिन किस कदर जलील व खार करके रुसवा करके लोगों को, किसी को कोई चीज दी दवाखाने में जा करके एक सेब दो केले दिए, उधर 10 फोटो खींच ली, व्हाट्सएप ट्विटर फेसबुक एवरीवेयर हर जगह मौजूद है, चाहे इंफरादी तौर से हो, इंडिविजुअली हो, चाहे किसी ऑर्गेनाइजेशन के तहत हो, किसी और तरीके से हो, किया किस लिए, किया इसलिए कि ज्यादा से ज्यादा लोगों में हमारा नाम हो, हमारा चर्चा हो, और प्लस ये कि ज्यादा से ज्यादा डोनेशन भी मिले। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा तुमने ये सब इसलिए किया ताकि तुम्हें लोग सखी कहें, देने वाला कहे, जो तुम चाहते थे लोग कहते थे, हर मजलिस में तुम्हारा जिक्र था, हमारे पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं है, उल्टे मुंह घसीट कर जहन्नम में दाखिल कर दिया जाए। तीसरा शख्स सबसे पहले जो जहन्नम में जा रहे हैं, ये तो ऐसा आदमी है कि जिसने अल्लाह ताला के रास्ते में अपनी जान कुर्बान कर दी, शहीद हो गया लड़ते लड़ते, अल्लाह ताला उसे अपनी नेमत याद दिलाएगा कि हमने तुझे जवानी दी थी, हमने तुझे ताकत दी थी, हमने तुझे लड़ने का हुनर सिखाया था, तूने क्या किया। वो कहेगा अल्लाह ताला ये भी कोई सवाल है, मैंने इतने जंगों में हिस्सा लिया, इतनी बार जख्मी हुआ, यहां तक के मैंने तेरे रास्ते में अपनी जान दे दी। अल्लाह ताला कहेगा तू झूठ कहता है,
हमारे रास्ते में नहीं है। तूने अपनी जान इसलिए दी ताकि तुझे शहीद कहा जाए, शहीद आजम। लिहाजा लोग तुझको शहीद कहते रहे, हर मजलिस में तेरी शहादत का जिक्र होता रहा, हर साल तेरी बरसी मनाई जाती रही। तूने जो चाहा वो तुझे तेरे मरने के बाद मिल गया, लिहाजा हमारे पास तेरे लिए कुछ नहीं है। हुक्म होगा और उल्टे मुंह घसीट कर जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा। मेरे भाइयों, एक आदमी अपना इल्म खर्च कर रहा है, एक आदमी अपना माल खर्च कर रहा है, एक आदमी अपनी जान तक दे रहा है, लेकिन याद रखिए अगर ये जान जो वो दे रहा है ये भी खालिस नियत के साथ अगर नहीं है तो उसके अमल उसके काम आने वाले नहीं है। लिहाजा सबसे पहले अपनी नियतों को खालिस करना बहुत जरूरी है कि चाहे हम छोटे से छोटा अमल करें या बड़े से बड़ा अमल करें, हमारा अमल खालिस अल्लाह के लिए होना चाहिए। उसके बाद अगर आदमी ने अमल कर लिया है तो उसे महफूज रखना भी जरूरी है। लिहाजा जो चीजें आदमी के अमल को जाये कर देती हैं और अमल की हिफाजत उन चीजों से होना जरूरी है, उसमें से सबसे पहली और सबसे बुरी चीज है शिर्क। अगर आदमी अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी चीज को शरीक करता है तो उसके सारे अमाल जाये और बर्बाद हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वलक़द उहिया इलैका व इलल लदीन मिन क़ब्लिक लइन अशरकत लयहबतन अमलुक व लतकूनन मिन अल-ख़ासिरीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाते हैं कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन आपकी तरफ ये वही की गई है और आपसे पहले जितने अंबिया और रसूल गुजरे सबकी तरफ यही वही की गई थी कि अगर आपने भी अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया, अंबिया से इसकी तवक्कु नहीं है, अल्लाह ने उनको महफूज रखा, लेकिन नबियों के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला ने अपने आम बंदों को इससे वाकिफ कराया कि ये कितनी खतरनाक चीज है कि अगर एक बंदा अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी को शरीक करता है तो उसके सारे अव्वल और आखिर आमाल सब जाये और बर्बाद हो सकते हैं। आप सोचे अल्लाह ताला फरमा रहा है कि आपसे पहले जितने भी अंबिया और रसूल गुजरे सबकी तरफ हमने ये वही की। गोया के अगर मिसाल से हम समझना चाहें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल 50 कम 1000 साल तक लोगों को दावत दी दीन की। अब यही पैगाम अल्लाह तबारक व तआला का हजरत नूह के लिए भी है, लइन अशरकता लयहबतन अमलुक। अगर एक शिर्क अल्लाह तबारक व तआला के साथ किया तो 950 साल की अगर तुम्हारी मेहनत है, बल्कि अगर उससे भी ज्यादा कोई गुजरा है, उसके भी सारे के सारे अमाल जाये और बर्बाद हो जाएंगे, कुछ बाकी नहीं रहेगा। लिहाजा शिर्क से बचना बहुत जरूरी है। दूसरी जगह अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वला वो अशरकु लहबित अनहुम मा कानू यअमलून, कि अगर लोगों ने शिर्क किया तो जो कुछ उन्होंने किया है वो सारे के सारा उनका अमाल जाये और बर्बाद हो जाएगा। आदमी को ये नहीं सोचना चाहिए कि जिस काम में वो शिर्क कर रहा है वही शायद जाये हो, नहीं बल्कि वो तो जाएगा ही। अल्लाह ताला उस अमल को तो कोई हैसियत ही नहीं है जिसमें अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है, अना अग्नि शुरका अन शिर्क मिन अमल अमलन अशरक फीही माई गैरी तरक्तुहु व शिर्कु। सही मुस्लिम में जो हदीस कुदसी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि मैं जो लोग मेरे साथ किसी को शरीक करते हैं उन सब से मैं बेपरवाह हूँ, मुझे उनकी कोई ज़रूरत और हाजत नहीं है। और जब भी कोई आदमी ऐसा अमल करता है कि मेरे साथ किसी और को शरीक करे, मेरी रजा के साथ कोई और मकसद उसका शामिल हाल हो, तो मैं जो अमल उसने मेरे लिए किया उसको भी छोड़ देता हूँ, जो गैरुल्लाह का है उसको भी छोड़ देता हूँ। गैरुल्लाह का है उसको तो छोड़ ही देता हूँ, जो मेरा हिस्सा है मुझे उसकी भी परवाह नहीं है। लिहाजा मेरे भाई और दोस्तों, हमेशा हर छोटे और बड़े शिर्क से बचने की जरूरत है, अल्लाह से दुआ करने की जरूरत है कि अल्लाह हमें उससे महफूज रखे, और ये दुआ करते रहने की जरूरत है कि अल्लाह हमको शिर्क से महफूज रखे। और जाहिर सी बात है मेरे भाइयों मेरी बहनों, ऐसा होगा कब हम शिर्क से बच सकेंगे, जब हम उसके बारे में इल्म हासिल करेंगे, जब हम उसके बारे में इल्म हासिल करेंगे। जिन हमारी बहनों ने तौहीद क्या है इस
प्रोग्राम में शिरकत की है उन्होंने वाकई इस बात को समझा होगा कि ये तौहीद और जो शिर्क के मामलात हैं ये कितनी बारीकी लिए हुए हैं और इस पर कितनी मेहनत हमको करने की ज़रूरत है। तो मेरे भाइयों ये बहुत बुनियादी चीज़ है कि सबसे पहले हम उसके बारे में इल्म हासिल करें। दूसरी चीज़ है बिदअत। अगर आदमी बिदअत करता है ज़ाय हो गया। मन अहदث في امرنا هذا ما ليس فيه فهو رد। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माना की मुख्तलिफ हदीसें हैं जिसमें ये इरशाद फरमाया कि जो शख्स कोई ऐसा अमल करेगा चाहे छोटे से छोटा हो बड़े से बड़ा हो नमाज हो रोजा हो सदका हो खैरात हो ज़कात हो कितना भी अच्छा हो अगर वो शरीयत के हुक्म के मुताबिक नहीं है अल्लाह के फरमान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक नहीं है फहु रद्द रिजेक्टेड वो हरगिज काबिले कबूल नहीं हो सकता है। और साथ ही साथ आदमी को ये भी चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के मुताबिक नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी हुक्म की खिलाफ वर्जी न करे कोई ऐसा मामला जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब के खिलाफ हो ये भी आदमी के आमाल ज़ाय बर्बाद कर सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं या अय्युहल लदीना आमनु ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिल क़ौल कजहरी बादिकुम लिबाद अन तहबता आमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अपनी आवाज को नबी की आवाज से बुलंद न करो अपनी आवाज़ को नबी की आवाज़ से बुलंद न करो और ना नबी को वैसे पुकारो जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारते हो कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे आवाज़ जाए और बर्बाद हो जाए तुमको पता भी ना चले तुमको एहसास भी ना हो। मेरे भाइयों आप सोचिए कि सहाबाए किराम को इस बात की तालीम दी जा रही है और ये अदब सिखाया जा रहा है कि गुफ्तगू में भी आपकी आवाज़ नबी की आवाज़ से बुलंद नहीं होनी चाहिए। आज उन लोगों का क्या हशर होगा आप ये सोचिए कि उनके सामने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस बयान की जाती है ये कहा जाता है कि ये नबी का फरमान है वो ये कहता है कि हाँ बात तो सही है बात तो हदीस है लेकिन ये लेकिन उसकी नैया डुबा के रहेगा। इसे याद रखना ये जो जानते हुए कि ये अल्लाह का फरमान है ये जानते हुए कि ये नबी का फरमान है अगर वो लेकिन लेकर के आता है अगर मगर लेकर के आता है तो ये जरूर उसके आमाल को जाए वो बर्बाद करेगा और उसकी नैया डुबा कर रहेगा। इसलिए कि जब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला आ जाए तो किसी मोमिन मर्द और मोमिना औरत के लिए ये जायज़ ही नहीं है कि वो अपने किसी मामले में अपना कोई इख्तियार समझे। ये कि हमारे इमाम का ये कौल है हमारे मौलवी का ये फतवा है हम अपने इमाम साहब से पूछेंगे फलां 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 ये सारी चीज़ें अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म और आपके कौल के खिलाफ है लिहाजा हमें तो ये हुक्म दिया गया है या अय्युहल लदीना आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुबतिलू अमालकुम। सूरह मुहम्मद में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं कि ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह के इताअत करो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इताअत करो और अपने आमाल जाए और बर्बाद न करो। अगर तुम्हारे आमाल अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक नहीं हैं तो ये जान लो कि वो जाए और बर्बाद होने वाले हैं लिहाजा अपने आमाल को बर्बादी से बचाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगली बात है किसी पर जुल्म करना किसी पर ज्यादती करना। अगर हम किसी पर जुल्म और ज्यादती करते हैं तो ये हमारे आमाल आखिरत में बर्बाद कर देगा। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कद्र तवील हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा अतदरून अमल मुफलिस क्या तुम जानते हो मुफलिस कौन है। मुफलिस यानी कंगाल खाली हाथ है ना। शुरू में हमने जिसका जिक्र किया कि अगर आदमी इस दुनिया से रुखसत हो रहा है और हाथ उसके खाली है क्या होगा उसका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं क्या तुम जानते हो मुफलिस कौन है। लोगों ने कहा जैसे हम समझते हैं भाई गरीब कौन है मोहताज कौन है जिसके पास रुपये पैसे नहीं है हाँ जिसके पास रहने के लिए घर नहीं है जिसके पास गाड़ी घोड़ा नहीं है मुफलिस है बेचारा। उन लोगों ने भी यही समझा कि मुफलिस वो है जिसके पास दीनार और दिरहम नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो कयामत के दिन आएगा और
उसके साथ उसकी नमाज होगी, उसका रोज़ा होगा, उसकी ज़कात होगी, लेकिन लेकिन वो इस हाल में हाजिर होगा कि इसको गाली दी थी, फलां को गाली दी थी, फलां पे इल्ज़ाम लगाया था, किसी का माल हड़प कर लिया था, किसी का खून नाहक बहाया था, किसी को जुल्मन मारा था और लोगों पर अलग अलग तरह के जुल्म उसने किए थे। लिहाजा क्या होगा, ये जो मजलूमीन हैं ये आकर अल्लाह ताला के सामने दावा करेंगे कि ये कैसे नेक बन सकता है, ये कैसे जन्नत में जा सकता है, जबकि जबकि इसके जिम्मे हमारे ये हुकूक हैं। लिहाजा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अब देने के लिए क्या है। सोचिए, अगर आपने अपनी बहन का हक अगर मार लिया है, बाप जो छोड़ के मरा था बहन को आपने नहीं दिया, अगर आप बड़े थे तो छोटे भाइयों पे अगर आपने जुल्म कर लिया है, अगर आपने पड़ोसी के प्लॉट पर एक फीट उसके प्लॉट पर अपनी दीवार खड़ी कर ली है, आप कहते हैं कि अब क्या हो सकता है, दीवार तो खड़ी हो गई है ना, ऐसे होता है ना, हमारे हर बार जब हल चलाते हैं तो पड़ोसी के खेत में एक बालिश, वो पता नहीं क्यों ट्रैक्टर उधर ही चला जाता है हर बार। क्या होगा जब ये दावेदार आएंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इसकी नेकियां ले करके उस मजलूम को देगा। उस दिन बहन भी नहीं छोड़ेगी, भाई भी नहीं छोड़ेगा, याद रखना, कोई नहीं छोड़ेगा। उस दिन इसकी नेकियां ले करके उनको देना शुरू करेंगे, जिसका जिस कदर हक था उसको वो नेकियां दी जाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं यहां तक के इसकी नेकियां खत्म हो जाएगी। अभी भी जो मजलूमीन है वो आ रहे हैं, अब क्या होगा, अब तो नेकियां भी नहीं बची। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उनके जो गुनाह थे वो उसके नामे आमाल से इसके नामे आमाल में फोन पे गूगल पे तब ट्रांसफर, उसके नामे आमाल से इसके नामे आमाल में, अब क्या होगा। ये जो नमाज रोजा सदका जकात हज न जाने क्या क्या लेकर के हाजिर हुआ था, जिसे उम्मीद थी कि मैं जन्नत में चला जाऊंगा, इन मजालिम की वजह से जो जुल्म लोगों पर किए थे इसकी वजह से ये जन्नती शख्स जो उम्मीद कर रहा था कि मैं जन्नत में चला जाऊंगा जहन्नम रसीद हो जाएगा। इसलिए जुल्म ज्यादती से बचिए, अपने आमाल की हिफाजत कीजिए मेरे भाई और दोस्तों। लिहाजा इंसान को चाहिए कि वो इस बात का ख्याल रखे कि ये जो हमारी ताकतें हैं और हमारी कुर्सी है और हमारा स्टेटस है, ये सारी चीज़ें ये दुनिया की हद तक है, ये आपको आखिरत में कुछ भी काम आने वाली नहीं है। बल्कि हमसे पहले बहुत ऐसे लोग गुजर चुके जो हमसे बहुत ताकतवर थे, लेकिन वो कोई चीज उनके काम नहीं आ सकी। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं कल्लदीन मिन क़ब्लिकुम कानू अशद मिनकुम क़ुव्वा व अक्सर अमवालन व औलादा फस्तमतऊ बिखलाक़िहिम फस्तमतअतुम बिखलाक़िकुम कमा इस्तमतअ अल्लदीन मिन क़ब्लिकुम बिखलाक़िहिम व खुज़्तुम कल्लदी खादू उलाइका हबितत अमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा व उलाइका हुमुल ख़ासिरून। अगर हम ये समझते हैं कि हमारा कोई स्टेटस है, हमारी कोई हैसियत है, याद रखिए ये हैसियत बस सांस रुकने की देर है, कोई हैसियत बाकी नहीं रहेगी, कोई हैसियत बाकी नहीं रहेगी, ना रुपये की, ना पैसे की, ना कुर्सी की, ना रिश्तेदारी की, कोई मकाम और मर्तबा आपका बाकी रहने वाला नहीं है। और इसी जाम में जो लोग रह करके शरीयत का मजाक उड़ाते हैं और दीन को मामूली समझते हैं, उन्हें तो बहुत ही ज़्यादा खबरदार रहने की ज़रूरत है। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया तुमसे पहले बहुत सारे ऐसे लोग गुजरे हैं जो तुमसे बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, हर लिहाज से तुमसे बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, लेकिन जितनी किस्मत उनकी इस दुनिया में थी उन्होंने उससे फ़ायदा उठा लिया। तुम्हारी जो किस्मत थी तुम उसका फ़ायदा अब तक उठा चुके हो, जो बचा हुआ है वो तुमको मिल जाएगा, लेकिन उसके बाद अगर तुम हंसी मजाक करते हो और दीन का इस्तेहज़ा करते हो तो याद रखो कि ये सारी चीज़ें इंसान के आमाल को ज़ाय और बर्बाद कर देगी और कोई चीज़ उसके काम आने वाली नहीं है। लिहाजा
इस चीज से बहुत ज्यादा हमें सबक हासिल करने की जरूरत है कि हम ये ना समझें कि जो बहुत सारे लोग हैं दीन का मजाक उड़ाते हैं, शायर का मजाक उड़ाते हैं, नमाज का, रोजे का और न जाने किन किन चीजों का, और ये समझते हैं कि हम बहुत बड़े स्कॉलर हैं। दरअसल ये सारी चीजें उनकी बेवकूफ़ी और उनकी हिमाकत का मजहर है, वो उसको जाहिर करती है। इसी तरीके से मेरे भाई और दोस्तों, हमें ये चाहिए कि जो काम हम नेकी का करते हैं, खैर का करते हैं किसी के साथ, तो वो खालिस अल्लाह के लिए करें और उसके बाद किसी को तकलीफ ना पहुंचाए। याद रखिए, सदका व खैरात ये ऐसी नेकी है, इसका अज्र और सवाब इतना बड़ा है कि ये आपको दुनिया में आफतों से बचाता है, बरकतों से मालामाल करता है, और साथ ही साथ ये आपके मरने के बाद भी, अगर वो सदका जारिया था तो मरने के बाद भी मुसलसल अज्र और सवाब का बाइस बन सकता है। जो अज्र और सवाब सदके का आदमी मरने के बाद देखेगा तो आरजू करेगा, एक काश कि उसे एक मौका मिल जाए कि दुनिया में लौट करके जाए और कुछ सदको खैरात करे। लेकिन वही सदको खैरात जो उसने दुनिया में किया था, उसके बाद अगर लोगों पर एहसान जताता है और किसी को तकलीफ देता है, कोई चीज उसके नामे आमाल में बाकी रहने वाली नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन वल अदा कल्लज़ी युन्फिकु मालहु रिया अन्नास वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फमतलुहु कमतलि सफ़वानिन अलैहि तुराब फअसाबहु वाबिलुन फतरकहु सुद्दा। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालों, अपने सदकात को, अपनी खैरात को किसी को तकलीफ दे करके और एहसान जता करके जाया और बर्बाद मत करो। किसी को कुछ दिया तो उसके बाद एहसान जता रहे कि हम तुम्हारे साथ ऐसा करते हैं, ऐसा करते हैं। हाँ, किसी बच्चे की पढ़ाई का खर्चा उठा लिया, उसके बाद बड़ा होने के बाद हर मजलिस में, और वो हाँ मैंने खर्चा किया था, स्कूल से लेके कॉलेज तक हमने उसकी फीस अदा की है। या ये चाहते हैं कि किसी के साथ खैर करते हैं, भलाई करते हैं तो हर वक्त वो आपकी जी हुजूरी करे, आप आधी रात में कॉल करें तो फौरन दौड़ करके आए, आपके घर का काम करे, आपकी खिदमत करता रहे। इस तरीके से अगर किसी को कुछ दिया जा रहा है, किसी पर एहसान जताया जा रहा है या उसे तकलीफ पहुंचाई जा रही है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं, तो ये सारे सदका व खैरात जाया और बर्बाद होने वाले हैं। बल्कि अल्लाह ताला ने उसकी मिसाल भी बयान फरमाई, ये तो उन लोगों के जैसे है जो लोगों को दिखाने के लिए माल अपना खर्च करते हैं और अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान नहीं रखते। वो लोग जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते हैं, बहुत सारे लोग हैं दुनिया में आप जानते हैं जो अपना माल खर्च करते हैं गरीबों पे, मिस्किनों पर, लेकिन क्या उन्हें उसका कोई अजर और सवाब मिलेगा? कोई अजर और सवाब नहीं मिलेगा, इसलिए कि अल्लाह पर ईमान ही नहीं रखते। तो ऐसे ही मामला उसका है जो अगरचे अल्लाह पर ईमान रखता है लेकिन माल अपना खर्च करने के बाद, सदका खैरात के बाद एहसान जताता है, तकलीफ पहुंचाता है किसी को। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, उसकी मिसाल ऐसी चट्टान की जैसे है जो बिल्कुल चिकनी चट्टान है और उस पे कुछ धूल मिट्टी पड़ी हुई है, जैसे ही कोई बारिश हुई, हवा का तेज झोंका चला तो देखते ही देखते वो सारी मिट्टी उस पे से बह जाती है और उसे बिल्कुल चिकना छोड़ देती है। कोई चीज उसमें बाकी है? कोई चीज बाकी नहीं है। ऐसे ही बंदा समझ रहा है कि मैंने बहुत कुछ किया, बहुत खैर किया, लेकिन कोई चीज उसकी बाकी नहीं रहेगी। लिहाजा मेरे भाइयों, जिस तरीके से नेकियां करना, आमाले सालेहा करना जरूरी है, उसी तरीके से उनकी हिफाजत करना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन बातों की सही समझ अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये जिंदगी जो तूने हमें बतौर अमानत की दी है, अल्लाह तबारक व तआला उसके मकसद को समझने की हमें तौफीक दे, अल्लाह उस मकसद को पूरा करने की तौफीक हमें इनायत फरमा। इलाहल आलमीन ज्यादा से ज्यादा खैर और आमाले सालेहा करने की तौफीक दे। इलाहल आलमीन जो भी खैर करें अल्लाह उसमें हमारी नियतों में हमें खालिस रहने की तौफीक इनायत फरमा। हमारे तमाम आमाल सालेहा को ज़खीरा आखिरत बना, खात्मा बिल खैर फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। आमीन। फ़स्तग़फिरुहु इन्नहु गफूरुर रहीम।